शाह यांच्या मौलबीगंज चौकात राजकमल डायकीज पासून अल्लामा इकबाल चौक पर्यंत सुरू झाल्यावर अल्लामा इकबाल चौकात जल्लोष धुळे शहरात प्रसिद्ध असलेला मौरबीगंज परिसर मागील काही वर्षांपासून पाणी टंचाईची समस्येने ग्रस्त होता राजकमल टायाकिज पासून ते अल्लामा इकबाल चौक पर्यंत टाकण्यात येणारी बारा इंच पाइप चे काम मौलाना आझाद हायस्कूल जवळ येऊन थांबले होते याबाबत मौपीगंज परिसरातील नागरिकांनी धुळे एम आय चे जिल्हा युवा अध्यक्ष वसीम अक्रम अन्सारी यांच्याकडे तक्रार केली व अपूर्ण कामाला पूर्ण करण्यासाठी विनंती केली परिसरातील नागरिकांच्या विनंतीवर याबाबत आमदार फारुख शाह यांच्याशी चर्चा करून मंगीगंज येथील पाइपलाईन चा अपूर्ण कामाला पूर्ण करण्याची विनंती केली एम आय एम चे जिल्हा युवा अध्यक्ष वसीम अक्रम अन्सारी यांची विनंती वर आमदार फारुख शाह तातडीची कारवाई महानगरपालिकेच्या अधिकाऱ्यांशी संपर्क साधून अपूर्ण पडलेल्या बाईकलाईनचे कामाला पूर्ण करण्यासाठी आदेश दिले होते आमदार शाह यांच्या आदेशानुसार पुळे महानगरपालिकांनी भौतिकांचे येथे अपूर्ण पडलेल्या बाईपलाईन टाकण्याचा कामाला पूर्ण केले व आज नागरिकांसाठी सुरू करण्यात आले

सर वाले वाले एजाज पान अंसारी इत्यादि उपस्थित होते हैं मौलिकी मौलीगंज का इलाका है कि जो जो आज पूरे शहर का एक जाना वाला इलाका है पूरे शहर में अगर दुलिया में मौलीगंज क्योंकि किसी से भी पूछा जाए तो अलहमदिल्ला इस इलाके को तमाम लोग बखूबी जानते हैं इस इलाके में पिछले कई सालों से पानी के बेानतहा मसाइल थे इस पानी के मसाइल को लेकर यहाँ की आवाम हर तरफ गई हर एक के पास गए जब इस पानी की पैप लाइन डालने का जब काम शुरू हुआ इसमें बहुत सारी तकलीफ़ें लाई गई बहुत सारी सियासत की गई आखिर में थक हार कर मौली की और ने चांतारा चौक और मौली ये दो तो इस दोनों इलाके के नौजवान मुझसे रामता कायम किया कि भाई हमारे इलाकों में पिछले कई सालों से पानी का मसला है हमने उन तमाम को लेकर हमारे शहर के अजीज़ अहमदार डॉक्टर फारूक शाह साहब के पास गए और हमारी तमाम तकलीफों को रखा अलहमदिल्ला हमारे एम साहब ने बहुत जल्द उस पर एक्शन लिया और आज का दिन है कि जहाँ पर मोटर से पानी नहीं आता था अलहमदिल्ला बग़ैर मोटर के पानी आने का काम अभी शुरू हो गया है और एक मजले पर भी बिना मोटर के पानी आ रहा है इसीलिए आज नौजवानों ने मौली गंज और चंदा चौक में बेहद खुशी का माहौल है जो हमारे पिछले मसाइल हल हो गए हैं तो हम यही बात कहेंगे कि जिस तरह हमने मसला आपका हल किया इन अल्लाह ने कहा तो आगे भी आपके तमाम मसाइल हम तक आप लाएंगे या हम खुद देखेंगे उसको तो पूरा पूरा हल करने की कोशिश करेंगे और जिस तरह आज आपका ये नल खुला हुआ है पानी आ रहा है हमेशा इस तरह पानी आए इसके लिए हमेशा आपके साथ रहेंगे पिछले दिनों हमने भी इनसे आपका वादा किया, किया था कि हम आपका मसला हल करके देंगे अलहमदिल्ला मस्जिद के आदि मुस्लिम जो काम करने पर यकीन रखती हैं कई सालों पुराना मसला आज हमने हल किया है इसके लिए हम यही कहेंगे कि बहुत बहुत अल्लाह अपनी जब का मालूम पर एहसान है उसने हमसे ये काम लिया हम इसके अंदर सबसे ज़्यादा कि हम हमारे एम डॉक्टर फारूक साहब साहब का भी हम जो शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमें हर बात पर लफ्जा क्या आज हमारा काम मुकम्मल करके दिया